ये किचन का सिंक लगाने का वेस्ट वाटर जाने के लिए मल्टी टॉप है और 50 का पैप कर दिया गया है। और ये एक्वागार्ड का पॉइंट है एक, और ये दोनों सिंक पिलर कप का पॉइंट है। इसे करके आया है, इधर गया हो, उधर से आया है, और इधर से ये एक टेप का पॉइंट है। इसके बाद इधर से आया हुआ है, एक मेट्रो वाटर है, एक बोर वाटर है। ये वॉशिंग मशीन का पॉइंट है, और ये हो गया स्टॉप कॉक पानी बंद करने के लिए। और ऐसे करके गया हुआ है। ये पॉइंट नीचे वाला हो गया डिश वाटर का, बर्तन धोने के लिए जो आता है मशीन में, उसके लिए। और ये हो गया, ये भी एक सिंक है, यहाँ पे सिंक लगेगा। और ये वेस्ट के पानी के लिए सिंक है, और वो डिश वाटर के पानी के लिए होगा। उसके अंदर वेस्ट वाश डाल करके हो जाएगा।